आज हमारे स्टोर पे आया है पुराना सिस्टम जिसे हम करने वाले हैं अपग्रेड। ये अपग्रेड में हेवी गेम्स और सॉफ्टवेयर इजीली रन कर पाओगे, वो भी विदाउट एनी लैग। सिस्टम में पहले से 16 GB रैम इंस्टॉल है। फास्ट परफॉर्मेंस के लिए हम एक्स्ट्रा 16 GB DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज रैम इंस्टॉल करेंगे, मतलब टोटल 32 GB रैम। फिर हम इंस्टॉल करने वाले हैं Intec B750 80+ गोल्ड पावर सप्लाई। पावर सप्लाई क्यों हम ऐड कर रहे हैं, कोज हम इसमें लगाने वाले हैं NVIDIA का RTX 4060 8GB ग्राफिक कार्ड। अब इसमें एडिटिंग करो, गेमिंग करो या 3D रेंडरिंग करो, इजीली चलेगा।